ये वाला रोड है जी, तकरीबन आखिरी आधे घंटे से दो। और ये व्यूज़ है, ये डे लाइट एक लेक है, वो देखने के लिए जा रहा हूँ। ये बारिश आ रही है साथ साथ, और ये मेरे सर पे, और मैं अकेला ही हूँ इस बारिश में। और यार ना कोई छत नज़र आ रही है नज़दीक से, ना कोई घर नज़र आ रहा है। ये तो कपड़े गीले हो जाएंगे। लेट्स सी।